you know, much time in this particular span of time. In this particular time, span of time, we're going to complete. We are not. We cannot complete because this is a huge part. That is the producer part and the consumer part. What we are learning, what we were learning yesterday. Okay. So, welcome back to the operating system lecture series. In this particular session, we are going to learn about the implementation part of producer and consumer problem. Okay. Regarding producer and consumer problem, we have seen the basic and the introduction part that I have already shared with you people. Let me revise it just in a minute so that where it was, I kept it inside. Just a minute, okay? Because revision ho jayega so. Operating system, producer and consumer problem. Okay, so it was a thing we have done yesterday. So your producer and consumer problem was also called as a bounded buffer problem, and basically it is used for the synchronization between the multiple processes. And here we have two kind of processes, like producer and consumer. Okay, so producer is the one who is going to generate the piece of data. Producer is the one who's going to generate the piece of data, and consumer is the one who's going to consume the data which has been generated by the producer. Okay, and then both the activity, whatever activity we are performing, like generation of the data or consuming of the data, that will be done one at a time. Okay, that we have seen with the help of this example, that this is the producer, this is the consumer, and the data will be generated and put inside the buffer. We are going to use the buffer of the fixed size. We have put it in the constraint also that we'll be having the buffer of fixed size. Okay. In the implementation part, we are going to use the array of fixed size in order to have the buffer. Okay. So buffer ke alternatives pe hum log yahan kya use karenge? Array use karenge. So as we know that ke buffer is of the fixed size, so your producer has to wait if the buffer is full. Agar aapka buffer full ho jaye to aapke producer ko wait karna padega, otherwise kya ho jayega, aapka piece of data will be wasted. And your consumer has to wait if the buffer is empty. Agar kuch nahi hai to consumer kuch consume bhi nahi kar sakta. Okay, and only one entity is to be accessed by producer and consumer. So these were the constraint of producer and consumer problem. After that, we mentioned the problem. We have to make sure that the producer won't try to add data items. Even the buffer is full, it won't try to data items in the buffer if it is full. Okay, so bhai ye full hoga, iske liye add nahi karna hai, this is the problem. And what is the solution for that? We have to make sure that okay, if the buffer is full, then your producer must go into the sleep mode, or it must discard the data item and then kuch hai. Okay, so aur hone ke baad mein agar jagah hoti hai to it must be notified. The consumer consume one of the data item which has been generated by the producer. So ek jagah khali hongi, so it must be notified to the producer that ke bhai jagah is khali right now and you can start producing the next data. Okay, so I think this is just the revision part. Based on it, we have to start the implementation part. Okay, so chalo start karte. Now only started here, so I'll be making use of this one. मैंने इसका स्क्रीनशॉट निकाल के रखा. तो सारी चीजें अभी यहाँ पर हम लोग कंसिडर करके लेके चलना. तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं. आई होप एवरीथिंग इज विजिबल टू यू. ठीक है, सो इम्प्लीमेंटेशन पार्ट टेक द बॉल पेन. दिस इज द इम्प्लीमेंटेशन. थोड़ा सा आराम से छोटा छोटा लिख रहा हूँ बिकॉज वी आर गोइंग टू राइट लॉट ऑफ थिंग्स राइट नाउ. तो इम्प्लीमेंटेशन ऑफ प्रोड्यूसर एंड कंज्यूमर प्रॉब्लम. ओके,
So at the producer side, we have to code it separately, and for the consumer side, we have to code it separately. तो आज मे भी आजकल हम लोग प्रोड्यूसर तक का कर पाए, देन टुमारो वी कैन डू फॉर द कंज्यूमर। ओके, सो दिस इज द इम्प्लीमेंटेशन पार्ट ऑफ द प्रोड्यूसर एंड कंज्यूमर प्रॉब्लम। ओके, सो बिफोर दैट आई जस्ट नीड टू मेक श्योर दैट कि वी हैव टू टेक सम वेरिएबल, वी नीड सम वेरिएबल, वी हैव टू इनिशियलाइज सम वेरिएबल। ओके, लाइक वी हैव टू टेक द बफर, इन द प्लेस ऑफ बफर वी हैव टू टेक द एरे ऑफ द साइज एम, बिकॉज वी हैव द फिक्स साइज ऑफ बफर। ओके, सो दिस इज द फर्स्ट कंसिडरेशन, वी हैव टू मेक सम कंसिडरेशन, दिस इज द राइट वर्ड वी कैन से, लेट मी राइट इट डाउन सो दैट यू ऑल्सो अंडरस्टैंड ऑफ इट। ओके, सो वी हैव टू मेक सम कंसिडरेशन। ओके, कंसिडरेशन consideration, so these are the consideration. The first consideration is that we have to implement the buffer. Okay, so in place of buffer we have to take the fixed size of array. Okay, so array of size n. Okay, so main yahan pe likh sakta hu, we have a array of size n. theek hai, so n will be the value which will be given by user, that how many uska jo rahega, it will be defined by user, that okay, what will be the size of the buffer simply. Okay, so the n size will be given by user basically. Okay, so n agar user ne bola ke 5, it means ke aapke buffer ke andar 5 places rahegi, so it will start from 0. For example, if n equals to 5, okay, if I say 5, then kaisa hoga yahan par, 0 1 2 3 kitne ho gaye, 4 ho gaye na, तो मैंने दो को कर दिया, तो 0 1 2 3 4, ठीक है, इतना बड़ा कंसीडर कर लो, तो ये हो गया आपका बफर। ठीक है, सेकंड कंसीडरेशन, पहले हम लोग कंसीडरेशन करेंगे एंड आफ्टर दैट विल सी व्हाट आर द इनिशियलाइजेशन वी हैव टू मेक इन ऑर्डर टू इंप्लीमेंट द प्रोड्यूसर साइड का प्रॉब्लम। ओके, और उसको सॉल्व कैसे कर पाएंगे, वी आर ट्राइंग टू इंप्लीमेंट द सॉल्यूशन फॉर प्रोड्यूसर एंड कंज्यूमर प्रॉब्लम। अगेन आई एम रिपीटिंग, ओके, ध्यान से देखो, बहुत सिंपल है, एक बार आप लोग समझ गए ना, तो खाली आपको इतना सा कोड याद में रखना है। ठीक है, इफ यू रिमेंबर दैट अमाउंट ऑफ कोड ना, देन यू कैन इजीली राइट डाउन द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन, एंड दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एंड दिस इज इंपॉर्टेंट। मैंने प्रैक्टिकल अभी एक हफ्ते से इसीलिए नहीं लिया हूं, बिकॉज़ वी हैव टू इंप्लीमेंट दिस ओवर हियर एंड देन यू कैन इंप्लीमेंट इट इन द कोडिंग पार्ट। ठीक है, तो यहां पर इंप्लीमेंटेशन होने के बाद में आपका कोडिंग पार्ट एकदम सिंपल हो जाएगा, यही कोड उठा के आपको अपने इसमें लगाना पड़ेगा। ठीक है, so the next consideration what we have to do, we have to take the variable in. okay, अभी in variable क्यों लेते हैं हम लोग, क्यों लेंगे ये देखते हैं। so in is the variable which gives the index position for inserting data item by the producer. okay, so आपका जो in variable रहेगा, it gives the index position for inserting the data item. आपका producer का, आपके producer का काम क्या है, your producer is your producer work is to generate the piece of data item and insert into the buffer. okay, आपके producer का काम है कि वो data item को generate करे और buffer में place करे। अब उसको कौन सी index position पे है, you can see we have index position 0 1 2 3 4. okay, because we have taken the buffer size of 5. okay, so indexing start from 0 1 2 3 4. okay, समझ में आ रहा है आप लोग को, simple thing है। okay, so this is the index position, so we are taking this particular one, this in variable in order to insert the data item. matlab kahan aapka producer kaun se index position pe data item ko insert kare, ye kaun batayega, ye hamara in variable batayega. aapka producer kaun se index position pe is data ko jo ke producer ne generate kiya hai, to usko kaun se index position pe insert kare, वो बताने के लिए हमारे पास में वेरिएबल है इन वैल्यू। ओके, सो इन इज द वेरिएबल गिव्स इंडेक्स पोजीशन, दिस इज बेसिकली अ वेरिएबल। आई एम राइटिंग ऑल दिस थिंग बिकॉज मुझे लिखने की जरूरत नहीं, एक बार मैं बोल दिया तो इट कम्स इन द रिकॉर्डिंग, बट मैं लिख रहा हूँ ताकि ये आपका डॉक्यूमेंटेड भी है। ओके, सो दिस इज द वेरिएबल विच गिव्स द इंडेक्स पोजिशन, विच गिव्स द इंडेक्स पोजिशन, इंडेक्स पोजिशन which use the index position for inserting data item, for inserting
इंसर्टिंग डेटा आइटम जो कि जनरेट किया है, किसने जनरेट किया है, आपके प्रोड्यूसर भाई साहब ने जनरेट, ठीक है, ये इतना इतना लिखने से आपको समझ में आ जाएगा बाद में। ओके, नंबर थर्ड कंसिडरेशन, ओके, वी हैव टू टेक द थर्ड कंसिडरेशन इज आउट वेरिएबल। अभी आउट वेरिएबल किस लिए है, आउट वेरिएबल गिव्स द इंडेक्स पोजीशन फॉर रिमूविंग द डेटा आइटम बाय द कंसोल। अब भाई जैसा इंसर्ट किया आपने, इन द सेम वे वी हैव टू रिमूव द डेटा आइटम व्हिच हैज ऑलरेडी बीन इंसर्टेड बाय द प्रोड्यूसर। ओके, जो प्रोड्यूसर ने प्रोड्यूस करके इंसर्ट किया है, उसको आपको रिमूव भी तो करना है, तो कौन से डेटा आइटम को रिमूव करना है बाय कंज्यूमर, दैट यू हैव दैट विल बी डिफाइंड बाय योर आउट वेरिएबल। ओके, सो लेट मी राइट ओवर हियर। सो यू हैव आउट वेरिएबल, सो दिस इज अगेन अ वेरिएबल विच गिव्स द इंडेक्स पोजिशन फॉर, वहां पर इंसर्टिंग था, यहाँ पर क्या आएगा बोलो, यहाँ पर क्या आना चाहिए, what your consumer is going to do, your consumer is going to consume the data, it means what it is going to remove the data. Okay, so here we have to write for removing the data items by the producer or consumer. Who is going to consume the data, who is going to remove the data? Your consumer is going to consume the data or remove the data. Okay, so the first consideration is buffer. We have to take the fixed size of buffer. So in place of buffer, in the implementation part, we have to take the fixed size of array, size of n. Okay. Second consideration, we have the in variable. On which place, on which index position, your producer must insert the data item. So that must be defined by in variable. So in variable, आपको ये बताएगा कि कौन सी जगह पे producer को data item insert करना। आउट वेरिएबल आपको ये बताएगा कि कंज्यूमर को कौन सी प्लेस का, कौन सी इंडेक्स पोजीशन का डेटा आइटम रिमूव करना है कंज्यूमर। समझ में आ रहा है आप लोग को, पहले मुझे बताओ आप लोगों को समझ में आ रहा है क्या? ये चीज ऐसी है कि है बहुत सिंपल, यू आर आल्सो विटनेसिंग फॉर द सेम। ओके, चीज बहुत सिंपल है और इम्पोर्टेंट बहुत है, एग्जाम में आ गया आपकी चांदी है, 10 मार्क्स आपको आंख बंद करके। समझ में नहीं आ रहा, आई थिंक आप लोग को खाली एक का रिप्लाई आया बस मुझे, एवरीवन मस्ट रिप्लाई, ओके, सो दैट यू विल बिकम एक्टिव। ओके, हाँ, ओके, चल, ओके, सो दीज आर द थ्री कंसिडरेशन वी हैव डन राइट नाउ। ओके, सो लेट अस कम टू द फोर्थ वन। ओके, अब भाई वी हैव फोर्थ कंसिडरेशन, दैट इज काउंट। ओके, how we will come to know that the buffer is full, how we will come to know that the buffer is full, so we can take one variable as a count. Here you can see the count variable, number of items in the buffer. When count becomes zero, when the count ki value becomes zero, then your processes will come to know that the buffer is empty right now. So here I will write the variable count. Count is again a variable. ये आपको क्या बताएगा? Number of items in the buffer, ठीक है? So number of items in buffer. So number of items in the buffer आपको ये बताएगा. अगर कभी count की value becomes zero, इसका मतलब ये है कि आपका buffer empty हो गया है. आपका बफर क्या हो गया है? एम्प्टी हो गया है। और बफर एम्प्टी हो गया है तो समझ में आपको नोटिफिकेशन किसको जाना चाहिए, यानी आपके प्रोड्यूसर एंड कंज्यूमर समझ जाएंगे। बफर एम्प्टी हो गया तो आपका कंज्यूमर समझ जाएगा कि भाई बफर एम्प्टी है, एंड राइट नाउ वी डोंट हैव टू कंज्यूम एनीथिंग, ओके, देयर इज नथिंग टू कंज्यूम, ओके, सो मैसेज अप्रोप्रिएटली जाएगा, ठीक है। सो दिस इज द वन कंसिडरेशन वी हैव टू मेक। द नेक्स्ट कंसिडरेशन इज नेक्स्ट अंडरस्कोर आइटम पी। ओके, so this is the variable, these two variables we have taken, a variable which stores the next data item produced by the pea. Okay, ye aapka ye wala jo variable hai kya karega, it store the next data item which has to be produced by pea. So basically ye hum log ko lagega, kyun lagega, because hum log ko jab instance mein dalna hai, aapke buffer mein dalna hai, to uske liye hum log ko ye do variable lagne wale hai, theek hai।
तो यहां पर मैं लिखता हूं नेक्स्ट आइटम पी। नेक्स्ट आइटम पी का समझ में आना चाहिए कि दिस इज गोइंग टू बी जनरेट बाय द पी, मतलब के प्रोड्यूसर, मतलब यहाँ पर जो प्रोड्यूस होने वाला है वो आपका ये वाले वेरिएबल में रहेगा, और जो कंज्यूम होने वाला है, द नेक्स्ट कंज्यूम होने वाला है दैट इज गोइंग टू बी स्टोर्ड इन द नेक्स्ट अंडरस्कोर आइटम सी। ओके यू कैन सी ओवर हियर। तो यहाँ पर इसका मैं इसका डिस्क्रिप्शन थोड़ा लिख लेता हूँ। वेरिएबल विच स्टोर द नेक्स्ट डेटा आइटम, दिस इज अगेन अ वेरिएबल, दिस इज अगेन अ वेरिएबल विच स्टोर द नेक्स्ट डेटा आइटम, स्टोर नेक्स्ट डेटा आइटम, नेक्स्ट डेटा आइटम प्रोड्यूस्ड बाय द पी। सो प्रोड्यूस्ड बाय प्रोड्यूसर। ओके एंड द सिक्स्थ कंसिडरेशन, नेक्स्ट अंडरस्कोर आइटम सी, मतलब के कंज्यूमर साइड, अगेन दिस इज अ वन वेरिएबल विच स्टोर्स नेक्स्ट डेटा आइटम टू बी रिमूव बाय द कंज्यूमर, अगेन उसका अपोजिट रहेगा, विच स्टोर द नेक्स्ट डेटा आइटम टू बी रिमूव बाय, वहां पर प्रोड्यूस हुआ था, यहाँ पर क्या हो जाएगा, रिमूव बाय कंज्यूमर सी। ओके सो दीज आर द सिक्स कंसिडरेशन वी हैव मेड इन ऑर्डर टू इम्प्लीमेंट द प्रोड्यूसर एंड कंज्यूमर प्रॉब्लम। जितने हम लोगों ने यहाँ पर मेंशन किए हैं सारे के सारे यूज होने वाले, इसको ऐसे नहीं कि हम लोग खाली बस लिख के रख लिया। ओके सो योर एरे आपका इन वेरिएबल, देन आउट वेरिएबल, देन काउंट वेरिएबल, नेक्स्ट आइटम पी एंड नेक्स्ट आइटम सी। ओके उसके बाद में आप कुछ इनिशियलाइजेशन करना, ठीक है। इनिशियलाइजेशन इन द सेंस के सबसे पहले हम लोग एक एरे बनाना, ठीक है, एरे ऑफ फिक्स साइज बनाना। कैसे बनाएंगे, चलो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ। दिस वर द कंसिडरेशन, यहाँ पर ये आपका कंसिडरेशन था, चलो ठीक है जाने दो। और यहाँ पर मैं लिखता हूँ इनिशियलाइजेशन, इनिशियलाइजेशन मतलब स्पेलिंग है। तो दिस इज द इनिशियलाइजेशन। तो इनिशियलाइजेशन हम लोगों को क्या क्या करना है, सबसे पहले तो एक फिक्स साइज का बफर लेना है, ऑब्वियसली उसका जो डेटा टाइप है वो इंटीजर रहेगा और उसका नाम लोगों ने बफर रखा है, ठीक है। सो दिस इज बेसिकली इंट, और आपके उसका नाम क्या रखेंगे, बेसिकली बफर रखेंगे। तो डेटा टाइप आपका यही रहेगा, नाम उसका रहेगा बफर, और साइज कितना रहेगा उसका, साइज एन, ठीक है। सो दिस इज द फर्स्ट इनिशियलाइजेशन। इनिशियलाइजेशन तो नहीं बोलेंगे बट हम लोग ने बफर बना के रखे, एरे बना के रखे फिक्स साइज का। उसके बाद में आपका इन आउट और काउंट वेरिएबल को हम लोग ने इनिशियलाइज किया जीरो से, ठीक है। सो दैट के वेन यू स्टार्ट, तो अभी हमारे पास में कुछ नहीं है, काउंट जीरो मतलब आपका जो बफर है उसका जो नंबर ऑफ आइटम्स इन द बफर है दैट इज डिनोटेड बाय द काउंट वेरिएबल, सो दैट काउंट इज जीरो राइट नाउ। इन भी जीरो है, इन क्या है आपका, इन क्या है, वेरिएबल यूज इंडेक्स पोजिशन। तो इंडेक्स पोजिशन अभी फिलहाल स्टार्ट करेंगे जीरो से, बिकॉज अभी तो कुछ स्टार्ट हुआ ही नहीं, तो सबको इनिशियलाइज करना है जीरो से, ठीक है। तो आपका इंट एन, ये हम लोग आगे इसको यूज करने वाले हैं, तो इंट एन नहीं बोल रहा हूँ बल्कि इंट इन इज इक्वल टू जीरो, इंट आउट पूरा पूरा लिखता हूँ बिकॉज दिस इज गोइंग टू बी रिकॉर्डेड, इंट इन इंट आउट जीरो, और इंट काउंट इज ऑल्सो इक्वल टू जीरो, ठीक है। ये हो गए आपके तीन इनिशियलाइजेशन, ठीक है। ओके सो दीज आर दी कंसिडरेशन एंड दीज आर दी इनिशियलाइजेशन। इतना क्लियर है, आई होप सो इतना क्लियर होगा आप लोग को। डेली हर लेक्चर में 40 के ऊपर होते हैं और आज 26 है खाली, इम्पोर्टेंट पार्ट मिस कर रहे हैं, चलो कोई बात नहीं। सो आई होप के इतना क्लियर है, ठीक है। सो दिस इज द कंसिडरेशन वॉट वी हैव मेड एंड दिस इज द इनिशियलाइजेशन वॉट इज रिक्वायर्ड। ओके नाउ लेट अस स्टार्ट विद द इम्प्लीमेंटेशन पार्ट। इम्प्लीमेंटेशन पार्ट थोड़ा सा लेंदी आपको दिखेगा बट चलेगा। कमिंग टू द नेक्स्ट वन, ओके ऐसा हम लोग को भी ड्रॉ करना पड़ेगा बिकॉज सो दिस इज द कोड यू कैन सी फॉर द प्रोड्यूसर साइड। तो इतने इस पे हम लोग को, दिस इज फॉर द प्रोड्यूसर साइड, स्टार्टिंग में ही होगा। ओके दिस इज फॉर द प्रोड्यूसर साइड, ओके सो दिस इज द कोड विच आई हैव टू राइट नाउ। सो व्हाइल
अच्छा, ये कोड मुझे लिखने के बाद में पूरी करना पड़ेगा, इसके लिए मुझे 1 मिनट लगेगा, तो जस्ट वेट फॉर अ वाइल। सो वाइल काउंट इज इक्वल टू एनी, ये हमने कोड के लिखा है सो दैट वी कैन स्टॉप और वी कैन प्रिवेंट द प्रोड्यूसर एंड कंज्यूमर के जो प्रॉब्लम हम लोगों ने मेंशन किए थे, आपको पता होगा प्रीवियस लेक्चर में, कि प्रोड्यूसर का ये प्रॉब्लम है और कंज्यूमर का ये प्रॉब्लम है। कि प्रोड्यूसर क्या करता है, मतलब डेटा आइटम को जनरेट ना करे, अगर कभी बफर फुल है तो जनरेट ही ना करे और इंसर्ट ही ना करे कुछ, ठीक है, अगर बफर फुल है तो, ये हमारा प्रॉब्लम था, ठीक है। और उसको सोल्यूशन क्या दिया फिर हम लोग ने, भाई या तो जो डेटा है उसको डिस्कार्ड करो या तो उसको स्लीप करने बोलो, स्लीप मतलब के डू नथिंग, कुछ मत करने बोलो। सो इट वॉज द सोल्यूशन फॉर द प्रोड्यूसर, ठीक है। सो ये सोल्यूशन हम लोग ने कुछ हद तक बनाया है, हम लोग इसको अभी देखते हैं, ठीक है। सो वाइल वी आर चेकिंग काउंट इज इक्वल टू एन, ठीक है, ये जो कंडीशन है बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको अच्छे से लोग ध्यान रखें। सो काउंट इज इक्वल टू एन है, यहाँ पर एक अलग उसका सेक्शन आएगा और नीचे फिर हमारे पास में है बफर ऑफ एन इज इक्वल टू नेक्स्ट आइटम पी, ठीक है, वॉट एवर नेक्स्ट आइटम इट इट इज गेटिंग द नेक्स्ट आइटम पी, ओके, ये वो थोड़ी है। ओके, सो द नेक्स्ट आइटम पी हो गया आपका, फर्स्ट सेकंड में हम लोग को कंडीशन लिखे, लेकिन हाँ लिखे, इनके अंदर क्या डालना है, इन प्लस वन मॉड एन, सो इन प्लस वन मॉड एन, और लास्ट लाइन का कोड क्या है, काउंट इक्वल्स टू काउंट प्लस वन, काउंट इक्वल्स टू काउंट प्लस वन, ओके, ये हो गया फाइल आपका क्लोज कर दिया। ये हमारे पास जगह बहुत कम है एक्चुअली, फिर भी चलो हम लोग ट्राई करते हैं, अगर हुआ तो नेक्स्ट स्लाइड पे इसको लेंगे। यहाँ पर हमारा है साइज फॉर एग्जाम्पल एन इक्वल्स टू 10, ओके, यूजर से हम लोगों ने मांग लिए, ये पार्ट को हम लोगों ने इम्प्लीमेंटेशन में ऐड नहीं किया, तो आप लोग उसको एक्चुअल में पूरा कोड इंप्लीमेंट करेंगे, सो एट दैट टाइम यू नीड टू ऐड दिस पार्ट आल्सो, एंटर द वैल्यू ऑफ एन या एंटर द नंबर ऑफ डेटा आइटम्स यू वांट टू इंसर्ट इन द बफर, सो हाउ मेनी डेटा आइटम्स यू वांट, सो यू कैन टेक दिस पर्टिकुलर इनपुट फ्रॉम द यूजर साइड, ओके, सो एन इक्वल्स टू 10 हो गया। उसके बाद में अब एक चलो हम लोग बफर बना लेते हैं, ये हमारा बफर, ठीक है, सो साइज 10 है, मतलब क्या है, चलो यहाँ से हम लोग बनाना चालू करते हैं, 0 1 2 थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन, राइट। तो ये रहा आपका पोजीशन, चलो मैं पोजीशन ऊपर ऊपर लिख लेता हूँ, साइज ऑफ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ठीक है भाई, ये हो गया हम लोग का बफर। एंड रिमेम्बर वी हैव दिस इनिशियलाइजेशन, डोंट फॉरगेट दैट वी हैव दिस इनिशियलाइजेशन, इन इक्वल्स टू 0 आउट इक्वल्स टू 0, आई एम राइटिंग इट अगेन बिकॉज़ वी नीड इट नाउ, ओके, सो काउंट इक्वल्स टू 0, सो दीस आर सम इनिशियलाइजेशन वी हैव टू कीप इन आवर माइंड, ओके। नाउ वी विल स्टार्ट विद द इंप्लीमेंटेशन पार्ट, ओके, सो सबसे पहले अभी हमारा इन 0 है, आउट 0 है, काउंट 0 है, ठीक है, तो यहां से हम लोग स्टार्ट करेंगे, वाइल टू अंदर आते हैं, काउंट कितना है आपका, अभी काउंट 0 है, तो 0 इज इक्वल टू 0, 0 इक्वल्स टू n, सॉरी, तो इन फर्स्ट इटरेशन देखो यहाँ पर मैंने इसके लिए मेंशन, यू कैन सी इन काउंट नेक्स्ट आइटम, तो ये हम लोग को समझने के लिए आसानी होती है। चलो मैं यहाँ पर भी इसको ड्रॉ कर लेता हूँ, एक दो कंडीशन के लिए हम लोग ड्रॉ करेंगे, उसके बाद का आप लोग को समझ लेना, एक कंडीशन दो कंडीशन और उसके बाद में फिर बाकी का आप समझ लेना, बहुत मुश्किल है ड्रॉ करना। तो सबसे पहले आपका इन वेरिएबल, ओके, इन वेरिएबल, उसके बाद में आपका काउंट वेरिएबल, और मैं चाह रहा था कि आप लोग को डायरेक्ट वीडियो समझा दूं, लेकिन वो थोड़ा सा डिफिकल्ट रहेगा। ये आपका नेक्स्ट आइटम पी, नेक्स्ट आइटम पी, ओके, उसके बाद में आपकी वाइल कंडीशन, ये है कुछ नहीं, ये हमारे तीन वेरिएबल्स है और यहाँ पर हमारी ये कंडीशन वाइल काउंट इज इक्वल टू एन वाली कंडीशन, ठीक है, तो हम लोग उसको इटरेशन के जैसा हम लोग उसको दिखा रहे हैं, काउंट इज इक्वल टू, यू नो ये जो आपकी कंडीशन है बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग को आगे चल के पता चलेगा।
count is equal to, and after that we have next one, that is buffer. ये वाला जो हमारा ये वाला जो है इसको हम यहाँ पे डालते हैं, ठीक है, मैं ज्यादा इसकी जगह नहीं लूंगा, ओके। उसके बाद में फिर हमारा ये वाली, ओके, उसके बाद में हमारा ये वाला, तो लिखने का टाइम हमारा बचेगा, ओके, और लास्ट में काउंट इक्वल टू काउंट प्लस वन होगा, तो ये हमारी जगह खाली है, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपका इनकी वैल्यू राइट नाउ, इनकी वैल्यू कितनी है हमारे पास में, व्हाट इज द वैल्यू फॉर इन वेरिएबल, दैट इज जीरो राइट नाउ, ओके। सो दिस इज माय फर्स्ट इटरेशन, सो दिस इज जीरो, ओके। काउंट कितना है, दैट इज अगेन जीरो, ओके। व्हाट इज नेक्स्ट आइटम पी, ओके, सपोज यू वांट टू, यूर प्रोड्यूसर इज प्रोड्यूसिंग द डेटा आइटम ए ए राइट नाउ, योर प्रोड्यूसर इज प्रोड्यूसिंग द डेटा आइटम ए ए एंड इट इज गोइंग टू इंसर्ट एट द पोजिशन एट जीरो, ठीक है। तो ए ए नाम का डेटा आइटम, इट्स अ पीस ऑफ डेटा विच हैज बीन जनरेटेड बाय योर प्रोड्यूसर एंड इट इज गोइंग टू इंसर्ट एट इंडेक्स पोजीशन जीरो, ओके। सो योर नेक्स्ट आइटम इज ए ए राइट नाउ, ठीक है, समझ में आ रहा है आप लोग को। सो दिस इज माय डेटा, यू कैन टेक एनी डेटा आइटम, ठीक है, जस्ट फॉर द एग्जांपल आई हैव टेकन दिस वन, ओके। सो ये हो गया आपका ए ए। नाउ यू विल चेक द कंडीशन व्हाइल काउंट इज इक्वल टू, इज इक्वल टू एन, नॉट इक्वल टू एन, ओके, इज इक्वल टू एन, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ काउंट, काउंट वैल्यू जीरो, तो काउंट वैल्यू जीरो इज इक्वल टू एन की वैल्यू कितनी है, अरे बोलो ना एन की वैल्यू कितनी है, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एन, टेन, ओके। सो जीरो इज इक्वल टू टेन, कंडीशन हमारी फॉल्स है, कंडीशन फॉल्स है राइट नाउ, तो वी विल नॉट कंसिडर दिस पर्टिकुलर व्हाइल लूप, हम लोग ये एक्चुअली सेक्शन मैंने यहाँ पर नहीं दी दिखाया, ठीक है। तो इस मतलब यहाँ पर मैं लिखूंगा डू नथिंग वाला, अगर कंडीशन ट्रू होती है तो हम लोग कुछ नहीं करेंगे, तो ये है। उसके बाद में आपका जो ये जो कोड है वो रिमेनिंग कोड है, तो ये आपका वाइल लूप में जाएगा नहीं, ठीक है, वाइल लूप में जाएगा नहीं तो बाहर आएगा, बाहर आने के बाद में विल चेक फॉर दिस कंडीशन, बफर ऑफ एन, एन की वैल्यू कितनी है, टेन, ओके। तो राइट नाउ हमारे बफर की वैल्यू है टेन, उसमें हम लोग क्या करेंगे, आपके बफर में, सॉरी ये गलती गलती तो नहीं, हम बफर ऑफ इन है तो मैं बोला यहाँ पर कुछ ना कुछ गलती हुई है, बफर ऑफ इन करेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी, सो दिस इज क्या सेलेक्ट, सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस, सो दिस इज द इन, ओके, इन। सो ये जब आपका लाइन ऑफ कोड पर जब आएगा, इन की वैल्यू क्या है, जीरो, सो बफर ऑफ इन मतलब के आपका ये बफर क्या है, आपका एरे है, ओके, आपका बफर क्या है, एरे है, एरे की पोजीशन कौन सी है, जीरो, जीरो पोजीशन मतलब ये वाली पोजीशन, तो ये वाली पोजीशन पे क्या करना है हम लोग को, ये वाली पोजीशन पे स्टोर करना है, क्या स्टोर करना है, नेक्स्ट आइटम पी। अब बताओ मुझे नेक्स्ट आइटम पी क्या है आपका, अरे बोलो क्या नेक्स्ट आइटम पी, ए है, ठीक है। सो बफर ऑफ जीरो, तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, ट्राई टू अंडरस्टैंड, बफर ऑफ जीरो पे क्या स्टोर करो, बफर ऑफ जीरो पे हम लोगों को क्या करना है, नेक्स्ट आइटम पी, नेक्स्ट आइटम पी हम लोग को क्या क्या स्टोर करने वाले, ए स्टोर करने वाले, ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर ए स्टोर करने वाले। तो अभी आपका यहाँ पर जीरो पोजिशन पे कौन सा आइटम आ गया, ए आ गया, ठीक है, तो आपका फर्स्ट लाइन ऑफ कोड रन हुआ, उसके अंदर ए आपका फर्स्ट डेटा आइटम स्टोर हुआ। उसके बाद में आपका अभी इन फिलहाल अभी जीरो है, तो इन इक्वल्स टू इन प्लस वन, दैट इज जीरो प्लस वन, तो यहाँ पर देखो ये आपका ये वाला कोड मैं यहाँ पर लिखूंगा तभी आपको शायद समझ में आएगा, इन इक्वल्स टू इन प्लस वन मॉड टेन, जिसके अंदर आपका काम पड़ेगा मॉड का काम, वो बताओ मुझे, इन इक्वल्स टू इन प्लस वन, तो इन आपकी वैल्यू है जीरो, यू कैन सी इन की वैल्यू जीरो है, तो जीरो प्लस वन दैट इज वन मॉड एन, एन की वैल्यू है टेन, बोलो आंसर क्या आना चाहिए, अरे बोलो आंसर क्या आना चाहिए, वन मॉड टेन, आंसर क्या आना चाहिए, वन, द वैल्यू शुड बी वन, तो इन की वैल्यू अभी फिलहाल कितनी हो गई है, बोलो इन की वैल्यू कितनी हो गई है, वन हो गई है, ठीक है, तो मैं यहाँ लिखता हूँ वन, ठीक है। उसके बाद में फिर आप काउंट की वैल्यू निकाल रहे हम लोग, सो दिस इज द कॉलम फॉर इन की वैल्यू, दिस इज द कॉलम फॉर काउंट की वैल्यू, ओके, काउंट की वैल्यू काउंट प्लस वन, काउंट राइट नाउ द काउंट इज जीरो, तो जीरो प्लस वन कितना हो गया वन, तो काउंट की वैल्यू बिकम्स वन, ओके। देखो पहले हमारी इन की वैल्यू जीरो थी, काउंट की वैल्यू जीरो थी,
और ये कोड रन करने के बाद में हमारी इन की वैल्यू हो गई है 1 और काउंट की वैल्यू हो गई है 1। ओके तो चलो अब हमारा आता है नेक्स्ट इटरेशन। ठीक है, तो नेक्स्ट इटरेशन में वी हैव इन की वैल्यू इक्वल्स टू 1 एंड काउंट की वैल्यू है 1। ओके सो दीज आर द टू वैल्यू व्हिच वी हैव रिसीव्ड इन द सेकंड इटरेशन। द नेक्स्ट डेटा आइटम वी वांट टू प्रोड्यूस इज बीबी। ओके तो ये लिख दिया हम लोगों ने बी और बी। ठीक है, सो दिस इज द नेक्स्ट डेटा आइटम। चलो स्टार्ट करते वापस यहाँ से। व्हाइल ट्रू अंदर अंदर हम लोग आए, काउंट की वैल्यू इज 1, सो 1। अच्छा द नेक्स्ट डेटा आइटम यहाँ पे मैं लिख के ले लेता। ठीक है, सो काउंट इज इक्वल टू एन, काउंट की वैल्यू क्या है 1। सो 1 इज इक्वल टू व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एन, इट बिकम सेम, इट रिमेन सेम, सो 1 इज इक्वल टू 10। अगेन कंडीशन फॉल्स, कंडीशन फॉल्स तो अंदर नहीं जाएगा बल्कि बाहर आएगा। बफर ऑफ इन, इनकी वैल्यू अभी 1 है, मतलब आपका जो नेक्स्ट डेटा आइटम है, व्हाट इज योर नेक्स्ट डेटा आइटम, व्हाट इज योर नेक्स्ट डेटा आइटम, अरे बोलो व्हाट इज योर नेक्स्ट डेटा आइटम, व्हाट इज योर नेक्स्ट डेटा आइटम, दैट इज बीबी। ओके दिस इज योर नेक्स्ट डेटा आइटम बीबी, योर प्रोड्यूसर इज गोइंग टू इंसर्ट इनटू द बफर। ओके सो योर नेक्स्ट डेटा आइटम विल बी स्टोर्ड इनसाइड द बफर ऑफ 1। एंड वॉट इज द बफर ऑफ 1, मतलब के द फर्स्ट इंडेक्स पोजिशन ऑफ योर एरे। ठीक है, सो योर बीबी विल बी स्टोर्ड इन साइड दिस पर्टिकुलर फर्स्ट पोजिशन। ठीक है, तो यहाँ पर आपका क्या लिखेंगे हम लोग, बफर, ये लिखना बहुत मुश्किल है, बफर ऑफ 1। हम लोग कहाँ, लोग बीबी को कहाँ स्टोर कर रहे हैं, आपके बफर ऑफ 1, मतलब के फर्स्ट पोजिशन पे स्टोर कर। ओके आगे बढ़ते हैं, इन इक्वल्स टू इन प्लस 1, वॉट इज द वैल्यू ऑफ इन राइट नाउ, इन की वैल्यू है 1, सो 1 प्लस 1, 1 प्लस 1 2, सो 2 मॉड 10, 2 मॉड 10 हाउ मच, बोलो जल्दी से, अरे बोलो 2। ओके सो द वैल्यू बिकम्स 2, तो आई विल राइट 2 ओवर हियर। ओके व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ काउंट, काउंट की वैल्यू थी 1, 1 प्लस 1 बिकम्स हाउ मच 2, सो द काउंट की वैल्यू विल आल्सो बिकम 2। ओके सो अब हमारे पास में देखो, पहले 1 1 थी, अब 2 2 वैल्यू आ गई। थर्ड इटरेशन, आपके पास 2 2 आ गई। इन द सेम वे यू कैन इंसर्ट ए ए बी बी सी सी, ठीक है, फिर डी डी, फिर बाद में ई ई, बाद में एफ एफ, फिर बाद में जी जी, फिर एच एच, फिर आई आई, ऐसा आप चले जाओ। ठीक है, देखते हैं लास्ट वाले इटरेशन। ओके लास्ट वाले इटरेशन देखते हैं हम लोग, जहां पर आपकी काउंट इनकी वैल्यू और काउंट की वैल्यू पहुंच गई है 9 तक। ओके नाइन तक पहुंच गई। सो इमेजिन करो, ये मैं यहाँ पे डॉट डॉट करके दिखा रहा हूँ, यहाँ डॉट डॉट करके दिखा रहा हूँ, तो उतने इटरेशन आप कंसिडर करो, और एग्जाम में भी आपको ऐसे सारा का सारा लिखते नहीं बैठना है। ठीक है, यू कैन जस्ट शो फॉर दी 0 1 2, इतना आप बता दो चाहिए तो, और बाद में लास्ट में लिया के लास्ट वाली बता दो। ठीक है, सो दैट विल बी अ गुड आइडिया। सो चलो, इनकी वैल्यू है हमारे पास में 9 और काउंट की वैल्यू भी हो गई है 9। ओके तो अब ये होने के बाद में 9 पे होगा ये, आई थिंक। ओके चलो एक बार चेक कर लेते, नहीं हुआ तो हम लोग एक बार आगे बढ़ जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर 0, यहाँ पर 1, यहाँ पर 2, यहाँ पर 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, चलो 9 पे। तो द लास्ट डेटा आइटम यू वांट टू इंसर्ट इज जेड जेड, इमेजिन करो। ठीक है, जेड जेड, सो काउंट करते हैं, काउंट की वैल्यू है 9, सो 9 इज इक्वल टू 10, कंडीशन अगेन फॉल्स, नहीं इस पे यहाँ पर ट्रू नहीं होगा। ठीक है, एक और आगे जाना पड़ेगा, मतलब आपका जो 9 वाला है 9th पोजीशन पे भी डेटा इंसर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो कंसीडर फॉर द लास्ट वन। ठीक है, अरे सही है कि नहीं, ये बोलते हैं नहीं कुछ। ओके इनकी वैल्यू और काउंट की वैल्यू हमारे पास में हो गई है 10 10। ठीक है, तो के 9 वाला इटरेशन भी आप लोग कंसीडर करना। ठीक है, सो इनकी वैल्यू 10, काउंट की वैल्यू 10, द लास्ट डेटा आइटम व्हिच आई वांट टू इंसर्ट इन द एरे और इन द बफर इज जेड जेड। ओके सो नाउ द काउंट वैल्यू इज 10, सो 10 इज इक्वल टू 10, कंडीशन इज ट्रू और फॉल्स, अरे बोलो भाई कंडीशन ट्रू है फॉल्स है, कंडीशन कंडीशन ट्रू और फॉल्स, कंडीशन ट्रू, जब कंडीशन ट्रू हो रही है तो हम लोगों ने बोला है कि अगर कंडीशन ट्रू है तो क्या करना भाई, आपको कुछ नहीं करना है, क्या क्या नहीं करना है, कुछ नहीं
करना है, ओके okay? सो अगर ये वैल्यू ट्रू होती है तो कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है तो डू नथिंग, ठीक है, डू नथिंग, आपको कुछ नहीं करना है, ओके okay? अच्छा, उसके पहले वाला इटरेशन एक बार हम लोग देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं, ठीक है। ये वैल्यू है 9, मैं इसके लिए आपको एक इटरेशन पहले का इसके लिए बता रहा हूँ ताकि आपको इस वैल्यू को समझ में आ जाए। तो इनकी वैल्यू 9, काउंट की वैल्यू 9, ओके। द नेक्स्ट डेटा आइटम यू वांट टू इंसर्ट इज वाई वाई, ओके। सो 9 इक्वल्स टू 10, कंडीशन अगेन फॉल्स, इट विल गो टू दिस पर्टिकुलर लाइन, ठीक है। सो बफर ऑफ 9, मतलब 9th पोजीशन पे आपको जाना है, 9th पोजीशन पे डेटा इंसर्ट करना है, क्या इंसर्ट करना है, वाई वाई, ठीक है। सो बफर, राइटिंग सही नहीं आ रही है, थोड़ा समझ के ले लो आप लोग। बफर ऑफ 9 इक्वल्स टू वाई वाई, मतलब वाई वाई को आप इंसर्ट करने वाले हो बफर ऑफ 9 पे, मतलब के 9th पोजीशन पे, ठीक है। उसके बाद में आप यहाँ पर चेक करोगे तो 9, सॉरी, इनकी वैल्यू है 9, 9 प्लस 1 कितना हो गया 10, सो 10 mod 10, सो 10 mod 10 कितना होगा, बोलो भाई, अरे बोलो कितना होगा, अरे बोलते क्यों नहीं, 10 mod 10 कितना होगा, जल्दी बोलो, 0, द वैल्यू बिकम्स 0, तो इनकी वैल्यू हो गई है 0, और काउंट बताओ कितना होगा मुझे, अरे बोलते नहीं, काउंट कितना होगा, 9 प्लस 1, तो कोई कुछ बोलता ही नहीं भाई, 9 प्लस 1 हो गया 10, तो काउंट की वैल्यू हो गई है 10 और इनकी वैल्यू हो गई 0, ठीक है। तो अब यहाँ पर इसके लिए देखो, मैंने आपको बताया यहाँ पर जो हम लोग ने लिखा है वो रॉन्ग लिखा है, ठीक है। इसके लिए पहले आपको मैं ये वाला इटरेशन बता रहा था और उसके बाद में ये वाला इटरेशन, ठीक है। नाउ विल डू द करेक्शन, द वैल्यू ऑफ इन इज नॉट 10, द वैल्यू ऑफ इन इज 0, ओके, द वैल्यू ऑफ इन इज 0 राइट नाउ, द वैल्यू ऑफ एन इन इज 0, अब यहाँ पर आपका इन 0 है तो अब यहाँ पर आप खुद चेक कर लो, सही है ना, हाँ सही है। तो काउंट आपकी वैल्यू है, काउंट कितनी है 10, सो 10 इज इक्वल टू 10, तो कंडीशन ट्रू, और कंडीशन जहां पे ट्रू तो आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो आगे तो कंडीशन हम लोग चेक ही नहीं कर रहे, ठीक है। तो एन आपके इन की वैल्यू 0 होने से कोई मतलब नहीं है, ओके। सो ये आपको पहला, ये आपको 0 वाला इटरेशन बताना है, फिर 1 वाला इटरेशन बताना है, और अगर हो सके तो 2 वाला इटरेशन भी बताओ, उसके बाद में डैश डैश करके 9th वाला इटरेशन बताओ, और लास्ट में ये वाला इटरेशन। टोटल आपको 5 इटरेशन एग्जाम में बताना है, अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है, ठीक है। देखो एक चीज और क्लियर, ये जो मैंने आपको जिस फॉर्मेट में बताया हूँ, एक एक लाइन को सी, ये जो आपकी लाइन है सिंगल लाइन, ये एक लाइन, ये लाइन, तीसरी लाइन, ये चौथी लाइन, तो सबको यहाँ पर मैंने मेंशन करके बताया, एक एक इटरेशन करके आपको मैंने बताया, यू नो दिस इज फॉर योर अंडरस्टैंडिंग, आपको एक एक लाइन समझ में आए कि कहाँ क्या हो रहा है, ओके। तो ये आपके समझने के लिए, ओके। अगर आप एग्जाम में चाहे ऐसा बताना तो बता सकते हैं, लेकिन हो सकता है इसके लिए आपको टाइम ज्यादा लगे, ठीक है। तो सिंपली आप इसका कोड बता के, इसको थोड़ा एक्सप्लेन करके इसमें डेटा इंसर्शन बता सकते हैं, लेकिन अगर ऐसा बताते हैं तो ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि ये पूरा पूरा कंप्लीट एक्सप्लेनेशन, इटरेशन बाय इटरेशन एंड स्टेप बाय स्टेप पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन, ठीक है। तो ये है आपका खाली प्रोड्यूसर साइड का। अच्छा देखो, यहाँ पर जैसे ही वैल्यू ट्रू हुई तो हम लोगों ने बोल दिया भाई वो कुछ नहीं करना है, बिकॉज क्या है, आगे जगह ही नहीं है जब, तो कुछ करना है नहीं, मतलब तो सिंपली हम लोगों ने क्या कर दिया, प्रोड्यूसर को स्टॉप किया, वी हैव प्रिवेंटेड द प्रोड्यूसर फ्रॉम प्रोड्यूसिंग द नेक्स्ट डेटा आइटम, इवन इफ इट इज प्रोड्यूसेस देन इट विल नॉट इंसर्ट द डेटा आइटम इनटू द बफर, बिकॉज राइट नाउ देयर इज नो प्लेस इनसाइड द बफर, सो दैट के वी कैन इंसर्ट द एनी पीस ऑफ डेटा, ओके। सो आई होप इतना आपको क्लियर हुआ रहेगा, इतना आपको क्लियर हुआ रहेगा कि प्रोड्यूसर कैसे काम करेगा और उसका सोल्यूशन इम्प्लीमेंटेशन कैसा है। अरे बोलो, समझ में आया कि नहीं आया, ठीक है। अभी नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग करेंगे कंज्यूमर साइड का, ऐसा ही सेम सेटअप लेके हम लोग करेंगे कंज्यूमर, ठीक है। सो इतना जो हम लोग ने पढ़ा है आज, तो उसको एकदम ध्यान में रखो, एक बार रिवाइज भी कर लो, एंड पॉसिबल है तो जाके मेरा वीडियो भी, सेम वीडियो रहेगा, तो यू कैन गो थ्रू द वीडियो,
ये वाला ये मेरा वीडियो है, आई विल जस्ट कॉपी द लिंक, मैं आप लोग को लिंक में पेस्ट करता हूँ, आप लोग इसको ओपन करके रखो, बाद में इसको देख लेना। तो ये वीडियो सेम प्रोड्यूसर एंड कंज्यूमर का ही है, ठीक है, 19 मिनट्स का वीडियो है, एक बार टाइम निकल के चेक कर लेना, अच्छे से समझ जाएंगे, ठीक है। सो विल स्टॉप स्टॉप द रिकॉर्डिंग।